पहले इस एसी चलते हैं, बाकी इस एसी का साउंड अच्छे से आप सुन लीजिए, कितना खूंखार वाला साउंड है। तो इस मोटर के ऊपर एक कैप रहता है जो कि ब्लोअर मोटर होता है। इस कैप को टूट जाने से इसका साउंड ऐसा बुरा तरीके से हो रहा है। तो मैं इसको सॉल्व करने की फिर भी कोशिश करूंगा इसका टूटा वाला पार्ट रहते हुए। तो थोड़ा बहुत कोशिश करने के बाद इसका जो साउंड आ रहा था वो सॉल्व हो गया, बट फिर भी मैं प्लास्टिक पार्ट इसका नया आके लगा दूंगा बाद में। तो इसका जो प्लास्टिक वाला पार्ट वो तो मैं चेंज करूंगा ही, बट अभी तक मैं इसका जो नॉइज वाला प्रॉब्लम था वो मैं सॉल्व कर दिया।